शहर कायद के इलाके इब्राहिम हैदरी के करीब खुले समंदर में तेज हवाओं के बायस कश्ती उलट गई, जिसके नतीजे में एक माहीगीर जाँ बहक हो गया। तर्जुमाने कोस्टल मीडिया सेंटर के मुताबिक कराची के इलाके इब्राहिम हैदरी के करीब तेज हवाओं के बायस समंदर में कश्ती उलट गई, जिसके नतीजे में मुतअद्दिद माहीगीर जख्मी जबकि एक माहीगीर जाँ बहक हो गया। तर्जुमाने कोस्टल मीडिया सेंटर ने बताया कि कश्ती में 16 माहीगीर सवार थे। हादसे के शिकार तमाम माहीगीरों का ताल्लुक इब्राहिम हैदरी से है। तर्जुमान ने बताया कि समंदर में फंसे माहीगीरों को रेस्क्यू किया जा रहा है। जाँ बहक होने वाले माहीगीर की शनाख्त मोहम्मद के नाम से हुई है।